अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने कंप्यूटर पे सुपर सफ़र कैसे इंस्टॉल और रन कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और अगर वीडियो अच्छी है तो प्लीज़ लाइक कर दें। दोस्तों, आपकी अगर सुपर सफ़र की आइकन इस तरह की है तो ठीक है। दोस्तों, अगर आपकी आइकन सुपर सफ़र की इस तरह है तो फिर भी ठीक है। दोस्तों, अगर आपकी जिस तरह की वह आइकन है आप उस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पॉपअप आ जाएगा। आपने यस पर क्लिक करना है। दोस्तों, मेरी एडिटिंग अच्छी नहीं है वीडियो की दोस्तों, लेकिन ये 100% रियल है। ओके करते हैं। ओके करने के बाद इधर से आपको पॉपअप आ रहा है नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आप जिधर इंस्टॉल करना चाहते हैं ब्राउज कर उधर इंस्टॉल कर लें। मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद फिर नेक्स्ट कर दें और इंस्टॉल कर दें। ये देखो, अब हमारी गेम इंस्टॉल हो गई है। दोस्तों, फिर फिनिश पर क्लिक कर दें और यहाँ से क्रॉस कर दें। दोस्तों, जब इंस्टॉल करेंगे आपकी डेस्कटॉप पे इस तरह का सुपर सफ़र आ जाएगा। दोस्तों, आपने उस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद अगर आप यहाँ से अपनी कोई सेटिंग करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर अगर आप फुल स्क्रीन करना चाहते हैं, आपकी जोन सी स्क्रीन है आपने वो इधर लगा देनी। मेरी ये है। इधर से आप अगर विंडो करते हैं तो ठीक है, अगर नहीं करते तो ठीक है। आपने प्ले पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, ये देखिए, अब आपकी गेम रन हो गई है। दोस्तों, आप ये माउस से खेलते हैं, माउस के लेफ़्ट क्लिक करेंगे तो आपकी गेम स्टार्ट हो जाएगी। दोस्तों, माउस लेफ़्ट पर क्लिक करेंगे, अब ये देखा, अब आपकी गेम रन हो रही है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, फ़िलहाल इतना ही।